वर्ष 2017-18 में फरसगांव ब्लॉक के 18 छात्रावासों में विद्युतीकरण मरम्मत हेतु लगभग 85 लाख रुपए के कार्य स्वीकृत किए गए थे, जिसमें अनियमितताएं पाई गई और उसकी जांच भी हुई। हमारे साथ आईटीआई एक्टिविस्ट हैं, उनसे जानेंगे कि क्या था पूरा मामला। जी, आपका नाम बताएंगे? मेरा नाम सुनील यादव है। मैं एक आरटीआई एक्टिविस्ट हूँ। वर्ष 2017-18 में फरसगांव विकास खंड में 18 आश्रम छात्रावासों में विद्युतीकरण मरम्मत का कार्य विकास खंड शिक्षा अधिकारी, जो फरसगांव के विकास खंड शिक्षा अधिकारी हैं, उनके द्वारा करवाया गया था, जिसमें डीएमएफ मद से लगभग 85 लाख रुपए की राशि खर्च की गई थी। इसमें एक जो कार्यकुशल व्यक्ति होते हैं, जो सब इंजीनियर होते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के जो सब इंजीनियर होते हैं, एसडीओ होते हैं, उनसे उनकी देखरेख में इस कार्य को करवाना जाना था। पर उसके ठीक विपरीत सिविल इंजीनियर, सिविल एसडीओ से इस कार्य को करवाया गया था। वहीं एक भारी अनियमितता इसमें और नजर आई कि जो टेंडर प्रक्रिया होनी थी उसको भी नहीं अपनाया गया था। टेंडर प्रक्रिया को भी ताक में रखकर इस कार्य को कराया गया था। इस मामले में हमने एक आरटीआई लगाया था, और जिसमें हमारे पास जो दस्तावेज आए, उन दस्तावेजों को लेकर के हमने जो कलेक्ट्रेट कोंडागांव में जनदर्शन होता है, उसमें आवेदन भी प्रस्तुत किया था, जिसकी जांच रिपोर्ट जो एसडीएम है फरसगांव के द्वारा तैयार की गई थी, जिसमें सीधे सीधे नजर आता है, जो दस्तावेज हमारे पास है उसमें सीधे सीधे नजर आ रहा है कि 85 से लगभग 90 लाख रुपए की राशि को पूरी तरह गबन करने के उद्देश्य से इस कार्य को अंजाम दिया गया था। जो सिविल इंजीनियर है वो इस कार्य को मूल्यांकन किए थे, जबकि किसी भी तरह जो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट का इंजीनियर होता है, सब इंजीनियर जो इलेक्ट्रिकल है, उसको इस कार्य को करवाना था, उसके द्वारा मूल्यांकन करना था। बावजूद इसके सिविल द्वारा कराया गया। जब इस कार्य का टेंडर ही नहीं हुआ तो फिर उसको आदेश किसने दिया? और अभी इस मामले में अभी तक किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जा रही है, जो कहीं ना कहीं दर्शाता है कि मामले को रफा दफा करने का प्रयास किया जा रहा है। आप देख रहे हैं टाइम न्यूज एक्सप्रेस। कोंडागांव से मैं संतोष मरकाम।